बेनाडिल डीआर डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पर मिलने वाला एक ऐसा सिरप है जो ज़्यादातर सूखी खांसी के लिए प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड नामक एजेंट होता है जो सीधे ब्रेन में जाकर कफ सेंटर पर असर करता है और कफ सेंटर को डिप्रेस करता है, जिससे खांसी का रिफ्लेक्ट कम हो जाता है, यानी खांसी आना कम हो जाती है। इसकी डोज वयस्कों में रोजाना 10 ml सुबह शाम प्रत्येक 6 से 8 घंटों के अंतराल में दी जाती है। ध्यान रहे, डोज एज और वेट के अनुसार दी जाती है, इसलिए बिना डॉक्टर की सलाह के इसे ना लें, क्योंकि इसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे नींद और चक्कर आना, उल्टी और मतली होना। इसके अलावा कुछ एलर्जिक रिएक्शन भी हो सकते हैं, इसलिए डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर लें। और ऐसे ही दवाइयों के राज जानने के लिए मेडिराज को सब्सक्राइब करें। कोई भी दवा मंगवाने के लिए नीचे दी हुई लिंक पर क्लिक करें और इस वीडियो को सेव करें।